पसीना ना। तो गाइस ये है इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा देखो मत आज के दिन देखो का मत सुबह आवाज में देखिए दोस्तों, इतना खतरनाक सांप है ये। इसमें नियोटॉक्सिक पाया जाता है दोस्तों और बहुत ही भयानक सांप होता है ये दोस्तों, इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा। मस्त है। उसका आवाज देखिए दोस्तों, आवाज कितना खतरनाक है उसका। और इसके पीछे दोस्तों हुड भी है, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके बता रहा हूँ, पर इसका हुड नहीं दिख रहा है दोस्तों अभी अपने पास, क्योंकि ये दीवार के सहारे से अभी दोस्तों ये देखो दोस्तों, देखिए कैसी पोजीशन में बैठा हुआ है दोस्तों अभी। ये अपनी जान को बचाता है दोस्तों, और ये अगर घबरा जाता है तो घबराने के बाद ये ऐसा हुड बना लेता है कि सामने वाले को लग सके कि ये उससे बड़ा है और ये उससे दूर रहने की चेतावनी दे रहा है दोस्तों। इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा दोस्तों, उसका हुड बहुत चालाक है दोस्तों। वाह, इसका खाना देखिए दोस्तों, एक नंबर।